इसको हम पीवीसी पाइप कहते हैं। उसका पूरा नाम होता है क्लोरीनेटेड पॉलीविनाइल क्लोराइड। अब नंबर 2 यूपीवीसी पाइप के बारे में बात करेंगे। पहले उसका फुल फॉर्म बताता हूँ। उसका फुल फॉर्म होता है अनप्लास्टिसाइज्ड पॉलीविनाइल क्लोराइड। अब बात करेंगे पीवीसी पाइप के बारे में। पीवीसी का फुल फॉर्म होता है पॉलीविनाइल क्लोराइड। आशा करता हूँ दोस्तों मेरा ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया। अगर पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।